ये मिल गई थी वो। ठीक है, अब हम इसी ड्राइंग पे अपना काम शुरू करेंगे। तो आज हमारा जो, अब मैं आपको बताया था कि हमारे मैकेनिकल के अंदर जो है प्लम्बिंग साइट्स पे ड्रेनेज, वाटर सप्लाई है और फायर फाइटिंग है। सही है। तो हम प्लम्बिंग साइट पे जो आपका ड्रेनेज सिस्टम पढ़ रहे हैं। ठीक है। अच्छा, तो ड्रेनेज सिस्टम में जी, मैंने उनकी साइड वाइड देखी थी, तो सब वो कंसल्टेंट है, कॉन्ट्रैक्टर है। ठीक है। तो हम लोग जो है प्लम्बिंग साइट पे ड्रेनेज पढ़ रहे हैं। ठीक है, आज सही है, स्टार्ट कर रहे हैं। कल हमने इसका रिव्यू किया था। देखिए, बेसिकली ड्रेनेज में आप देखेंगे ना, ये यानी कि हमारे पास जो टॉयलेट सिस्टम होता है, इसमें हम जो है पाइपिंग करते हैं वाटर ड्रेन करने के लिए। ठीक है। अच्छा, हमारे पास जो है, आप देखें इस चीज़ में क्या होता है, हमारे पास बेसिकली दो किस्म के वाटर हैं हमारे पास। एक जिसको हम कह रहे हैं सॉइल पाइप के थ्रू निकालेंगे, जो सॉलिड में आ गया। ठीक है। और जो आपका दूसरा है वेस्ट वाटर। ठीक है। अच्छा, सॉइल पाइप किसके लिए यूज़ कर रहे हैं हम? जो हमारे पास यूरिनियल है या ये WC है। ठीक है। जिसमें स्टूल है, यूरिन वगैरह जो भी है, वट, वो आपका सब इसमें ड्रेन होगा। ठीक है। और जो वेस्ट पाइप में हमारे पास जो वाटर हम क्लीनिंग में यूज़ कर रहे हैं, जो हम बाथ ले रहे हैं या हम फेस वॉश कर रहे हैं या किसी चीज़ में यूज़ कर रहे हैं जिसमें हमारा स्टूल और यूरिन इन्वॉल्व नहीं है, उसमें हम जाके उसको हम क्या कह रहे हैं, वेस्ट पाइप कह रहे हैं। ठीक है। क्लियर है? जी। ठीक है। तो अब आप देखें कि इसके अंदर हमारे पास देखें कितनी किस्म के पाइप्स हैं। हमारे पास एक जो है विंड पाइप है। ठीक है। और एक वेस्ट पाइप है और एक सॉइल पाइप है। ठीक है, ठीक। ठीक है। एज पर द कैलकुलेशन हमने इसका डाया रखा हुआ है। मैं आपको कैलकुलेशन बता दूंगा, अभी तो आप ड्राफ्टिंग कर रहे हैं, लेकिन जब हम इसका कैलकुलेशन करेंगे आपको बता देंगे। ठीक है। तो ये हमारे पास आ गया, आप इसमें देखें। अच्छा, ये सॉइल पाइप है, ये वेस्ट पाइप है और ये वेंट पाइप है। तो सॉइल पाइप मैंने बताया आपको, सॉइल पाइप हमारे पास WC के लिए यूज़ करेंगे और यूरिया के लिए पास करेंगे। ठीक है। और दोबारा रिपीट करता हूँ, वेस्ट पाइप हम यूज़ करेंगे, वेस्ट पाइप यूज़ करेंगे फॉर हम वॉश बेसिन के लिए और फ्लोर ड्रेन के लिए। फ्लोर ड्रेन समझते हैं किसे कहते हैं? हाँ, वो साइड में जो होता है। बिल्कुल ठीक है, वो जो पानी वानी जब गिरता है तो वो फ्लोर ड्रेन से वहाँ ड्रेन हो जाता है। ठीक है। अच्छा, उसके बाद हम अगर देखें, हमारे पास ये जो है ब्राउन लाइन डॉटेड लाइन है, ये वेंट पाइप है। जी, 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 जी। ठीक है। ये वेंट पाइप यूज़ करेंगे। वेंट पाइप का डाया तकरीबन 52 इंच या 50 mm कह लें इसको आप, या 2 इंच कह लें इसको आप, वो हम रखते हैं। ठीक है। और ये ऊपर जाता है। अच्छा, ये जाएगा नीचे, ग्राउंड फ्लोर पे जाएगा। ये फर्स्ट फ्लोर की ड्राइंग है फॉर एग्जांपल। तो ये फर्स्ट फ्लोर पे से ये ग्राउंड फ्लोर पे जाके ये बाहर म्यूनसिपैलिटी का जो मैन होल होगा वहां जाके मिल जाएगा। ठीक है। ये फर्स्ट फ्लोर की ड्राइंग है। अच्छा, ये जो हम जैसे लाइन ये खत्म करते हैं तो यहाँ पे सर्किल देते हैं एंड में। नहीं, सर्कल नहीं, पाइप है ये। अच्छा, पाइप, हाँ, मतलब वही। ये वर्टिकल पाइप है। हाँ, ठीक है। मतलब। ये पाइप है, ये यानी कि ये यहाँ से ऐसे आके ये नीचे जा रहा है। हम्म, हम्म, हम्म। ये सेक्शन शो कर रहा है आपको, पाइप कटा हुआ है ऊपर से, आप ऊपर से देख रहे हैं ना, ठीक है, ठीक। फ्रॉम द अबव यू आर सीइंग फ्रॉम द अबव, तो आप ऊपर से देख रहे हैं तो ये आपको ऐसे नजर आएगा। ठीक है, ठीक है, ये पाइप है। ठीक है, ये पाइप है, ये पाइप है। ठीक है। अच्छा, ये जो है वेंट पाइप ऊपर जाएगा। सही, ये नीचे नहीं जाएगा, ये नीचे से आ रहा है, वो ऊपर जाएगा, क्योंकि ये ऊपर जाके हम ओपन टू स्काई पे छोड़ देंगे इसको, ऊपर कैप लगा के। अच्छा, वेंट ठीक पाइप। है, ताकि इसमें से जो वहां से एक इस पाइप के अंदर सिर्फ एयर रहेगी अंदर। वेंट पाइप का मतलब ये एयर रहेगा। अगर देखें, ये अगर किसी ने फ्लैश यूज किया, हम्म। ठीक है, तो ये क्या होगा, इसमें से वाटर जो है तकरीबन 5-7 लीटर वाटर 1 सेकंड में फ्लैश होता है। ठीक है। तो वो क्या होता है कि वो चांसेस ये है कि अंदर एयर ट्रैप हो जाए और ये स्टक हो जाए वॉशरूम। ठीक है। तो ये वेंट पाइप लगा हुआ होगा तो वो कभी भी स्टक नहीं होगा। ठीक है, वो कभी भी स्टक नहीं होगा और वो सारा ड्रेन हो जाएगा। ठीक है। तो इसको देखें आप, क्लियर है इसमें? ये जो जी। आपका आ गया, ठीक है, ये आपका इसको कह लें आप कि
जो ये हर जगह जहां से भी हमारे पास पाइप का कनेक्शन होगा वहां पे हम वेंट पाइप देंगे। देखिए वेंट पाइप दिया हुआ है, ठीक है, सही है। ये देखें इसमें इसमें भी दिया हुआ है, फ्लो ड्रेन में भी देते हैं, ठीक है। अच्छा, ये इसमें भी ऐसे ही होगा। अच्छा, ये जो है अबव द स्लैब है, ठीक है, यानी कि ये जो फर्स्ट फ्लोर के लिए है, तो ये जो है बिलो द स्लैब होगा, और ये जो आपका वॉशरूम है अबव द स्लैब है, ये सारा ये, अच्छा, ठीक पाइप है ये अबव द स्लैब होता है? जी। पाइप जो होता है ये किधर रखते हैं? ये अंदर अंडर स्लैब नहीं होगा, ये स्लैब के नीचे होगा। इस जी। तरह मैंने आपको बताया ना कि ये मेरी सीलिंग ऊपर देख रहे हैं ना आप, इस सीलिंग के अबव होगा, ठीक है। मैं आपको यूट्यूब पे दिखा देता हूँ थोड़ा सा, मेरे आपको क्लियर हो जाएगा आपको। ठीक है, मैं आपको दिखा देता हूँ, अभी वो खुल जाए क्लियर में। अच्छा, ये इस तरह का होगा, ठीक है। तो ये देखें, ये जो है आप, अच्छा इसमें जब भी हमारे पास ये फ्लो ड्रेन होगा, इसमें पी ट्रैप होगा। पी ट्रैप समझते हैं? मतलब पानी पूरा ना जाए, मतलब पानी पानी जाए, वेस्ट ना जाए। देखिए, ये जब आप फ्लैश करते हैं तो पाइप आपको, ये जो इसके अंदर पानी दोबारा रिटेन रहता है, जी। आपने नोट किया है? हाँ इसी हाँ। तरह ये जो है ना, ये जो आपका, इसके अंदर बेसिकली पी ट्रैप लगा होता है। पी ट्रैप ट्रैप लगा होता है जो वाटर को कंटेन कर, मैं आपको दिखाता हूँ अभी, ठीक है। तो उसमें क्या होता है पी ट्रैप से, कि जो पाइप के अंदर स्मेल होती है ना, स्मेल बाहर नहीं आती वो। तो ये फ्लो ड्रेन पे भी लगा होता है पी ट्रैप, ठीक है। ये ड्राइंग्स मेरे पास है, मैं आपको दे दूंगा ड्राइंग ये। मैं हम्म। आपको इसलिए दिखा रहा हूँ कि ये फटाफट आपको 1 मिनट में आपको मैं समझा दूंगा इसमें, टाइम सेव हो जाएगा इसमें, ठीक है। तो उसमें ड्राइंग में खुलने में टाइम लगेगा। ये देखिए, ये आपको नजर आ रहा है? जी। ये देखिए वॉश बेसन है। वॉश बेसन के साथ ये देखें, ये ऐसे जाके पी ट्रैप सा बना हुआ है, ऐसे करके पी सा बना हुआ है, ठीक है। ये पी ट्रैप कहलाता है ये। अब क्या होगा, यहाँ से आपने हैंड वॉश किया, तो पानी यहाँ पे जाके यहाँ से निकल गया, ठीक है। अब जो पानी यहाँ रिटेन रहेगा, कुछ पानी, जी। ओके। ठीक है। तो रिटेन रहेगा, रिटेन रहने से क्या होगा कि यहाँ से स्मेल बाहर नहीं आएगी, ठीक है। ठीक है। इसी तरह डब्ल्यूसी में भी ऐसे ही होता है ये, ठीक है। डब्ल्यूसी में भी ऐसे ही होता है हर जगह, यानी ये देखिए पी ट्रैप है ये लिखा हुआ पी ट्रैप, शायद आपको नजर ना आ रहा हो, और छोटा सा है। ये देखिए यहाँ पी ट्रैप लिखा हुआ है, हम्म। और ये पी ट्रैप है। तो ये क्या होगा, यहाँ से आप पानी डालेंगे ना, तो जी। जो पानी निकलने का निकल जाएगा, और थोड़ा सा पानी यहाँ रिटेन रहेगा। रिटेन से फायदा ये होगा कि ये स्मेली जो अंदर पाइप के अंदर हमारी स्मेली वाटर होता है, ठीक है, तो वो स्मेल हो जाता है, तो वो बाहर नहीं आएगा कभी भी। तो पी ट्रैप का ये बेनिफिट होता है, ठीक है, ये आपको मालूम होना चाहिए। ये देखें, ये आपका जो है ना, ये आपको समझ में आ रहा है क्या है ये? समझ में आ रहा है जी। जी। ये बाथ टब है, बाथ टब है ये। हाँ। ठीक है। इसमें देखें, ये इसका ड्रेन है, यहाँ से ड्रेन ऐसे आके, ड्रेन ऐसे आके, ऐसे पी ट्रैप बना हुआ है यहाँ वाटर रिटेन रहेगा। अच्छा, वाटर रिटेन से क्या होगा कि स्मेल यहाँ से बाहर नहीं आएगी, ठीक है। अच्छा, ये जो हमारे पास जो डब्ल्यूसी होता है ना, ये जैसे ये डब्ल्यूसी है, इसमें भी पी ट्रैप होगा अंदर, बिल्टन होता है इसमें, ठीक है। इसमें तो हम लगाते हैं अंदर ही रहता है इसके। डब्ल्यूसी, ये जो डब्ल्यूसी आता है बिल्टन आता है, लेकिन ईस्टर्न में आपको लगाना पड़ेगा, ईस्टर्न में नहीं आता। ईस्टर्न डब्ल्यूसी समझते हैं, जो इंडिया पाकिस्तान में यूज करते हैं, ठीक है, वो ईस्टर्न कहलाता है। तो उसमें हमें पी ट्रैप लगाना पड़ता है। ये देखिए, ये आपका फ्लो ड्रेन है। ये कौन सा फ्लो ड्रेन है, मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। ये फ्लो ड्रेन कौन सा है, ये एफ डी, सही है,
शॉर्ट फॉर्म जो हम ऑटोकैड पे पढ़ रहे हैं, ठीक है। ये दिया हुआ आपका फ्लो ड्रेन, माउस देख रहे हैं आप, जी ये फ्लो ड्रेन है, ये फ्लो ड्रेन की डिटेल है, ठीक है। इसका सेक्शन डिटेल है, ये सेक्शन काटा हुआ है हमने, ठीक है। ये तो ये देखिए, ये फ्लो ड्रेन पानी यहाँ से आएगा, यहाँ से आने के बाद ऐसे जाके ऐसे चला जाएगा और यहाँ पानी रिटेन रहेगा, तो इससे क्या होगा, स्मेल बाहर नहीं आएगी। क्लियर है कॉन्सेप्ट? जी जी। ये जो ये देखिए, ये स्लैब है, स्लैब कह लें इसको आप, जो छत होती है, रूफ होती है, सीलिंग स्लैब, उसके नीचे से पाइप जाएगा ये, ठीक है। मैं आपको इसका और डिटेल दिखाता हूँ मजीद। आप बाद में मेरे लेक्चर भी देख सकते हैं, इसमें आपको कुछ समझ में ना आए तो मैं आपको गाइड भी करता जाऊंगा कि आप ये लेक्चर्स भी देखें साथ साथ। देखिए, कॉन्सेप्ट क्लियर होना बहुत जरूरी है, ठीक है। ये देखें, ये क्लीन आउट है, ठीक है। ये आपका क्लीन आउट है, ये ठीक है। ये प्लग लगा हुआ है, क्लीन आउट, यहाँ से आप इसको क्लीन करेंगे, पाइप को क्लीन करना, ठीक है। क्लीन आउट हम ड्राइंग में देखते हैं कैसे दिखा रहा है। ये क्लीन आउट का प्लग दिखाया हुआ है, ये देखें, ये क्लीन आउट हमारे पास सीओ है ना, ये क्लीन आउट, ठीक है। ये क्लीन आउट है, ये क्लीन आउट है, ये सीओ क्लीन आउट कह रहा है ये, ठीक है। ये सीओ क्लीन आउट है, ये फ्लो ड्रेन है, ये क्लीन आउट है, ठीक है। क्लीन आउट है, ठीक है। क्लियर है? अच्छा, ये वॉल क्लीन आउट ही बनाते हैं हम ऐसे करके। ड्राइंग में क्या करते हैं हम, ये क्लीन आउट यहाँ पे आ रहा है ना, इसको हम आगे ले जाके वॉल में दे देते हैं, ठीक है। हॉल में, ठीक है। इसको वॉल में दे देते हैं, ठीक है। अगर वो स्लैब के अंदर है, हमारे पास स्लैब दो तीन किस्म की स्लैब होती हैं। एक तो ब्लो स्लैब यूज करते हैं पाइप, ठीक है, सही है, ब्लो स्लैब यूज करते हैं। और एक हम संगन स्लैब यूज करते हैं। संगन स्लैब में क्या होता है कि वो हमारे पास जो है एक स्टेप डाउन होता है, ये यानी कि ये अगर यहाँ पे हमारे पास जो है, अगर जो है ये यहाँ पे अगर एक स्टेप डाउन होगा, यहाँ से 30 सेंटी डाउन होगा या 300 mm डाउन होगा ये, तोड़ के। तो हम वहाँ पाइपिंग करके सारे पाइपिंग कर देते हैं, उसमें मट्टी भर के फिर ग्रेवल भर के फिर उस पर फ्लोर बना देते हैं। तो उसमें क्या करते हैं हम, उसमें जो है ना क्लीन आउट हम जो वॉल में दे देते हैं, ठीक है। दो तरीके होते हैं, मैं आपको बताता हूँ संगन स्लैब क्या होता है। बॉल को फिर तोड़ के अगर उसे करना है तो क्लीन आउट, वो बाहर तो होगा नहीं, तो बॉल के अंदर आ जाएगा कि बाहर आएगा कैसे? जी, जब ये क्लीन आउट बॉल में दे दिया तो हाँ हाँ, कैसे करेंगे फिर? नहीं वॉल में इसका दिया होता है ना यहाँ पे, खोलने के लिए। ये जो इसमें डिटेल यही देखें आप, ये अच्छा जो अच्छा, बता रहा हूँ, ये देखें, ये देखें, वॉल में यहाँ से ओपनिंग दी हुई है, ये ठीक है, ओपनिंग देखें ना, एंकर कवर दिया हुआ है, ये यहाँ से क्लीन आउट दिया हुआ है, ठीक है, कवर दिया हुआ है इसमें, ठीक है। ठीक। ये सिंगल स्लैब में करते हैं ज्यादातर हम, ये जो नॉर्मल स्लैब में नहीं करते। सिंगल स्लैब कहीं कहीं यूज करते हैं, जैसे विला वगैरह में सिंगल स्लैब यूज होता है, जहाँ पे सीलिंग नहीं हो, यानी कि जिस तरह ऊपर मेरी सीलिंग नजर आई ना आपको, इस तरह की सीलिंग अगर वॉशरूम में नहीं है तो वहाँ हम सिंगल स्लैब में यूज करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आगे हम इसको आगे देखते हैं, आगे क्या है इसमें मजीद चाहिए। जो आपका ये आपका ट्रेंच है ड्रेन वाटर के लिए, ठीक है। ये हम आगे पढ़ेंगे तो मैं बताऊंगा आपको, अभी ये सर नहीं आया। सही, तो आपका कॉन्सेप्ट क्लीन क्लीन आउट का क्लियर हो गया, हम्म। और फ्लो ड्रेन का भी क्लियर हो गया, हम्म। ठीक है। क्लीन आउट, अच्छा मैं आपको इसमें कोशिश करता हूँ कि आपको जो रियल टाइम ड्राइंग मेरे पास एक और भी है इसमें, वो दिखाता हूँ। ये देखें, ये पी ट्रैप की डिटेल्स हैं, ये जस्ट पी ट्रैप है ये,
ठीक है, लोड हो जाए ये ड्राइंग। ये देखें, ये पी ट्रैप है, ठीक है। इसके अंदर ये यहाँ से आप जो है, यहाँ पानी रिटेन रहेगा, इस तरह का ये होता है। ये देखिए। अच्छा, ये इसमें जो है, अब ये देखें, ये नीचे स्लैब के, अब जो पाइपिंग जो हुई हुई है ना, स्लैब के नीचे हुई हुई है, उसके ऊपर ऊपर टॉयलेट है। हाँ हाँ हाँ। देखिए आप, ठीक है। ये देखें, ये आपका क्लीन आउट लगा हुआ है ऊपर। ये सॉरी, ऊपर मेरे ख्याल है कोई फ्लोर ड्रेन लगा हुआ है, ठीक है ये। और ये डब्ल्यूसी को जा रहा है, ठीक है। और ये इस तरह जा रहा है, देख रहे हैं आप ये, ठीक है। अच्छा, WC और उसका उसका फ्लो ड्रेन का एक ये देखिए, ये साथ। ये ये वेंट पाइप जुड़ा हुआ है, देख रहे हैं आप, लिखा हुआ वेंट पाइप। अच्छा वेंट। ये वेंट पाइप जुड़ गया इसमें, ठीक है। ये पी ट्रैप आ रहा है, ये देखिए, इसके ऊपर है टॉयलेट, इस स्लैब के हाँ। नीचे है, इसके नीचे जो है सीलिंग लग जाएगी। ये देखें, ये क्लीन आउट है, ये जो क्लीन आउट आ रहा है। अच्छा उसका जो आप बोल रहे थे, जैसे क्या कहते हैं, एक जो क्या बोलते हैं उसका, जो टॉयलेट से हमारा कनेक्टेड होता है, उसको क्या बोलते हैं, उसको किसको? इसको वो जो